नमस्कार जी मैं नेहा कौर तुम देख रहे हो असर नजर नज़रदार लुधियाना बीरो चीफ टिब्बा रोड पूर्वी विधायक कांग्रेस पार्टी के संजय तलवार ने दिया बयान आम आदमी पार्टी के मेयर बनने के उपर ती देख रहे हो असर नजर नज़रदार नेहा कौर धन्यवाद ਇਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਚ ਕਿਹਨੂੰ ਮੇਅਰ ਬਣਾਣਾ ਹੈ ਦਿਸ ਇਜ਼ देयर ਡਿਸੀਜਨ ਬਟ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ 2 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਲੁਧਿਆਣੇ ਨੂੰ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਹਾਊਸ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਟਿਡ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵ ਜਿਹੜੇ ਐ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ ਸੋ ਮੇਜਰ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਹੈ اپੋਜੀਸ਼ਨ ਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 30 ਨੰਬਰਸ ਔਫ ਕੌਂਸਲਰਸ ਨੇ ਅਜੇ اپੋਜੀਸ਼ਨ ਪਾਰਟੀ ਉਹ ਮੈਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜਾ ਹਾਊਸ ਬਣਿਆ ਸਾਰੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸੈਵਨਾਂ ਨੂੰ 95 ਦੇ 95 ਜੋ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਰੇਜ਼ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਪਾਰਟੀ ਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕੇ ਜੋ ਹੈ ਕਿਆ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਹੈ कांग्रेस पार्टी ने बड़ा अच्छा यहाँ पे इलेक्शन लड़ी है और तीस नंबर लेने नॉट ए स्मॉल थिंग क्योंकि आ, पुराना आप रिकॉर्ड देखोगे तो हमेशा बारह तेरह सतारह जीते हैं अपोजिशन में और तीस हमारा इनका सिर्फ फर्क ग्यारह सीटों का था अगर थोड़ा सा आ, जो रोर लग जाता तो मेयर हमारा बनना था लेकिन जो प्रदर्शन हुआ बड़ा अच्छा हुआ है लेकिन आज एक चीज़ जो देखने को मिली इस हाउस में वो थोड़ा सा आ, वो देखकर ये क्लै क्लैरिटी होगी कि आम आदमी पार्टी का जो चेहरा है वो दिखाने को हो रहा है और एक्चुअल में हो रहा है क्योंकि तो इन्होंने बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जी की फ़ोटो लगाई हुई है अपने ऑफिस में एक तरफ भगत सिंह जी लगाई हैं और इन्होंने अनाउंस किया था दो में कि हम जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर है वो दलित एस सी परिवार से बनाएंगे लेकिन वो तीन सालों के नहीं बनाया इन्होंने और इस बार जो हमारा हाउस बना है उसमें मेयर सीनियर डिप्टी मेयर डिप्टी मेयर तीनों जो हैं वो जनरल कास्ट के हैं इसमें उन्होंने कोई भी ऐसी बी सी दलित परिवार से पोस्ट नहीं दी जबकि लास्ट टाइम जब कांग्रेस का हाउस था जब हमारे मेयर थे तो हमने डिप्टी मेयर जो है वो ऐसी परिवार से जनेयाद सिंह शिमलापुरी जी की वाइफ उनको उनको बनाया था तो अब हमने हाउस में जो हमारे ओपोजिशन की टीम बनी है उसमें भी हमने हरिजिंद्रपाल लाली जी जो हैं ऐसे परिवार से संबंधित है उनको डिप्टी लीडर बनाया तो इन्होंने जो हमारी चौदह सीटें हैं रिज़र्व सीट्स है, है सीट एस और दो हमारी बी सी सीट्स हैं बैकवर्ड क्लास से वो सोलह वार्डों में से एक भी इन्होंने जो हमारे कौंसल जीत कर आए हैं उनको ये रिप्रेजेंटेशन नहीं दी तो इनका जो आ, स्पेशल हमारे जो एस परिवार बीसी परिवार दलित परिवार उनके इनकी सोच जो है उनके विरुद्ध है उनके साथ नहीं है लेकिन फोटो ये बाबा साहब मीरा राव अम्बेडकर जी की अपने ऑफिस में लगा रहे हैं सर छोटा सा एक सवाल है जो कूड़े पास आए दिन हादसे होते हैं मर्डर होते रहते हैं किसी को छुरा मार दिए, किसी को पुश कर दिए इसके बारे में आप आपने कहा देखो सरकारों का काम होता है कि एंड ऑर्डर मेंटेन करना लोगों के जान माल की रक्षा करना लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना और ये सरकार हर फ्रंट पे फेल हो गई है और अब जो लकली जो मेयर बने हैं वो लुधियाना ईस्ट से बने हैं और जिस कूड़ागर की आप बात करें वो भी लुधियाना ईस्ट में ही पड़ता है और जो मेजर इशू बूढ़ा नाला है वो भी जितनी उसकी चौदह सोलह किलोमीटर की लेंथ है उसमें से आधे से ज़्यादा वो भी लुधियाना ईस्ट में पड़ता है तो आप देखते हैं कि मे दो साल हो गए दो लगभग ढाई साल ये दो साल के अंदर अंदर कई मर्डर यहाँ पे हो गए पूरे ढंग के पास देखिए ये जिम्मेवारी बनती है सरकारों की यहाँ के एमएलए की यहाँ के पुलिस ऑफिसर्स की कि ये चीज़ों पे वो रोक लगाएं लेकिन अगर वो नहीं लगा पा रहे तो सरकार का बड़ा फेलियर है और अब ये जो डेढ़ दो साल इनके पास बचा है दो हज़ार सताईस में दोबारा विधानसभा की चुने हैं तो मुझे मैं आज करता हूँ मैं नई टीम जो बनी है हमारी कॉरपोरेशन हाउस की मैं उनको मुबारकबाद भी देता हूँ और उसके साथ एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी लुधियाना शहर के डेवलपमेंट की उनके कंधों पर है और मुझे उम्मीद है कि वो बिना पक्षपात के बिना पार्टी वाइज से ऊपर उठकर कर वो लुधियाना शहर की डेवलपमेंट करेंगे और जो मेजर इशू हैं लुधियाने के स्पेशली बूढ़ा नाला आपका ट्रैफिक कंजेशन है पोल्यूशन है सारे लुधियाने की डेवलपमेंट है और ईस्ट में कुछ ऐसे इशूज़ हैं क्योंकि वो जो मेयर बने हैं वो ईस कॉन्स्टिटेंसी से बने हैं मुझे आशा है कि वो ये सारे इशू जो हैं डेढ़ दो सालों में ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਆ ਮੇਅਰ ਕੋਲ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਆ ਦੇਖੋ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਲਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਨੂੰ ਮੇਅਰ ਬਣਾਇਆ ਥਿਸ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਕਿਉਂਕਿ ਔਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਬੜੀ ਕੀਤੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਿਖਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਲਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕੇ ਰੈਗੂਲਰ ਕੈਪੇਬਿਲਿਟੀ ਦੀ ਜਾਂ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦੀ ਜਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਦੀ ਹਜੇ ਤਾਂ ਅਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ಲೆਟਸ ਸੀ ਹਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇਈਏ ਮਹੀਨਾ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਦੇਖੀਏ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਅ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਰਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ